नमस्कार, मैं डॉक्टर गरिमा सैनी। मैं रुड़की सिटी में आयुर्वेदिक प्रैक्टिस करती हूँ और आप सभी को बता रही हूँ कि अक्सर अब मौसम चेंज हो रहा है तो ये देखने में मिलेगा कि कफ वाले रोग मतलब अपर रेस्पिरेटरी, आपकी रनिंग नोज रहेगी, आपको जुकाम रहेगा, आपको सांस लेने में दिक्कत होगी और क्या होगा, आपको अच्छे से ऐसा नहीं लगेगा कि ऑक्सीजन आपके लंग्स में जा रही है। तो जिन्हें ये परेशानी रहती है, जो कफ प्रकृति के हैं, उनके लिए बता रही हूँ कि जिन्हें जल्दी जल्दी कफ हो जाता है, जिन्हें नाक जल्दी बहने लग जाती हैं, छींकें आने लग जाती हैं, उनके लिए बता रही हूँ कि जैसे हम घर में चाय में अदरक डालते हैं, वो वाली अदरक लेनी है, उसको कद्दूकस करना है और कद्दूकस करने के बाद उसको अच्छे से निचोड़ कर उसका रस निकाल लेना है और उसका रस निकालकर आपको शहद में मिलाकर, थोड़ा सा ही शहद लेंगे, ऐसा नहीं है इक्वल लेना है, उतना कि जिसमें वो मिक्स हो जाए अच्छे से, और मिक्स करके आपको उसको डेली सेवन करना है। तो डेली एक बार सेवन करेंगे तो धीरे धीरे जब ऐसा करते रहेंगे तो आपकी परेशानियों में थोड़ा थोड़ा इम्प्रूवमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि यही एक प्रॉपर ट्रीटमेंट है। ट्रीटमेंट में मेडिसिन भी है, डाइट भी है, लाइफस्टाइल भी है, तो वो सब तो है ही। साथ में ये एक क्या कहेंगे कि एक घरेलू नुस्खा है जिसे आप जब तक डॉक्टर के पास जाएंगे तब तक इसको अपना लीजिए तो काफ़ी बेहतर महसूस आप करेंगी। तो कहना चाहूँगी, आयुर्वेद को फॉलो करते रहें। इस तरह की अच्छे से टिप्स लेने के लिए आयुर्वेद है तो सब कुछ है। जय आयुर्वेद।